एंड यहाँ पे माइक्रोजी के साथ उन्होंने नॉकडाउन करा रिद्धि को एंड तनीषा भी यहाँ पे पूरी की पूरी खत्म होती है। रिद्धि भी यहाँ पे अपनी किल देती हुई। अमीशा वाज द लास्ट वन टू गेट एलिमिनेटेड फ्रॉम सुपर गर्ल स्क्वाड एंड 3 एलिमेंट्स अपने हिस्से में लिख लिए हैं। बट यस, अब ये थोड़ा परीक्षा की घड़ी है, एक एग्जाम टेस्ट होने वाला है यहाँ पे बिकॉज दे हैव टू रोटेट फास्ट। और यहाँ पे शैडो ने यहाँ पे जो हमारे प्लेयर्स हैं वीएसजी क्लाउड को नॉकआउट किया, वहाँ पे शैडो भी नॉकआउट हो चुका है कि ईवो बचे। अगर ईवो यहाँ पे बचे रहते और यहाँ पे शैडो को नॉकआउट कर देते देन टीम के अंदर काफी ज्यादा हड़बड़ आई। बिकॉज सामने भी एक टीम है जो प्लेयर्स के साथ वेट कर रही है, क्योंकि मेहम का टक्कर अभी तक वीएसजी ले सकती है बिकॉज उनके 3 प्लेयर जिंदा है, वहीं पे 4 थे, तो दोनों का एक एक प्लेयर नॉकआउट है। इट्स अ 2v3 सिचुएशन। क्या यहाँ पर वीएसजी इस गेम में अच्छा कमबैक करेगी? बिकॉज वहाँ पे एमवाईएम के प्लेयर रिवाइव हो रहे हैं। अभी तक जो हमारे वीएसजी क्लॉलर के प्लेयर है WCB वो रिवाइव नहीं हुए हैं, तो रिवाइव करना बहुत जरूरी है। बेटर आपका एक प्लेयर एक्स्ट्रा हो तभी जाकर आप कॉम्बैट पे एक अच्छा परफॉर्म भी कर पाएंगे। बट हमें टीम तमिला और आईएम का स्क्वाड दोनों के इंडिविजुअल प्लेयर्स बचे हैं, क्या वो भी चिकन डिनर निकालने की काबिलियत तो रखते हैं, बट कौन निकालेगा? बट ईवो नॉकडाउन होता हुआ बिलीव के स्प्रे से वापस से एंड वीएसजी का सिर्फ आखिरी प्लेयर बचा हुआ है, दैट इज सीजी। एचपी को यहाँ पे रिवाइव नहीं मिल पाएगा एंड एमआईएम का स्क्वाड वापस से फाइनल सर्कल में 4 प्लेयर लेके जाता हुआ यहाँ पे वापस से बिलीव जो शैडो भी नॉकडाउन हुए तो उनको वापस से रिव मिला। सो टीम मेम की हमेशा यही एक स्ट्रैटेजी रहती है कि चारों प्लेयर को फाइनल सर्कल में लेके जाएं, जहां पे अगर 2v4 या तो 3v4 की फाइट रहती है तो वहां पे वो एडवांटेज रहे। बट यहाँ पे जेरेफ प्रो ने शॉट करने की कोशिश करी बट क्लोक ने निकाला वो वाला किल एंड आईसी माफिया खत्म होते हुए वहां पे 4th पोजीशन में एंड देखो 3 किल्स। बट यहाँ पे सीजी को भी एनकाउंटर करा एंड निकाला पूरा ही पूरे मैच से। एंड सिर्फ टीम तमिला के स्ट्राइकर बचे हुए वहां पे, ही इज द लास्ट मैन स्टैंडिंग ओवर देयर। उनकी 20-30% एचपी है, यहाँ पे नॉकडाउन नहीं कर पाए नवजोत, बट यहाँ पे ये वाली फाइट को खत्म करेंगे टीम तमिला जहाँ पे 2 किल के साथ 2nd पोजीशन के साथ निकालती हुई। बट टीम मेहम गॉट दिस चिकन डिनर एंड व्हाट अ ब्रिलियंट वन, 16 किल चिकन डिनर वापस से।